क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर हमें छींक आती क्यों है? मेडिकल साइंस के मुताबिक छींक दरअसल हमारे जिस्म के हिफाजती निज़ाम का हिस्सा होती है। जब धूल, मिट्टी, पोलन या जरासीम नाक में दाखिल होते हैं तो दिमाग फ़ौरन नाक को सिग्नल देता है और हवा हमारी नाक से तकरीबन 160 किलोमीटर की रफ्तार से बाहर निकलती है, जो कि एक तेज़ रफ्तार कार की स्पीड के बराबर होती है। जब भी हम छींकते हैं तो हमारी आंखें खुद ब खुद बंद हो जाती हैं